रहीम वालेकुम दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारा टॉपिक चल रहा है इंटरनेट पर बिजनेस करने के हवाले से दोस्तों आप में से बहुत सारे दोस्त हैं जो फेसबुक पर अपना टाइम वेस्ट करते हैं हम सबसे पहले इसी प्लेटफार्म को इस्तेमाल करते हुए यानी फेसबुक को इस्तेमाल करते हुए ही आपको बताते हैं कि अपने बिजनेस को कैसे ग्रो कर सकते हैं तो सबसे पहले हम फेसबुक का अकाउंट बनाते हैं अकाउंट बनाने के लिए हम अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करेंगे तो चलें फिर हम चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर अब आ चुके हैं हम अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर यहाँ आपने सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ आप लिख देंगे एफ बी एप लिखने के बाद आप सर्च करेंगे तो यह सबसे ऊपर फेसबुक की ऐप आ चुकी है आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ जहाँ अनइंस्टॉल लिखा हुआ है यहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा क्योंकि मेरे पास पहले से इंस्टॉल है तो मैं इसे इंस्टॉल नहीं करूँगा मैं बैक चलता हूँ तो ये तो दो, देखें दोस्तों मेरे पास पहले से ही ऐप मौजूद है मैंने इसे ओपन कर लिया है मैं ऑलरेडी इसमें ज्वाइन हूँ लेकिन मैंने आपको इसमें नया अकाउंट बनाकर दिखाना है कि ये नई आईडी कैसे बनती है नई आईडी बनाने के लिए आपने यहाँ किसी जगह भी कुछ नहीं करना आपने सीधा सब से नीचे चला जाना है ये लिखा हुआ है कलियट न्यू फेसबुक अकाउंट तो यहाँ आप क्लिक कर देंगे यहाँ क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस आएगा लेकिन यहाँ एक बात और भी है नीचे सबसे नीचे आपको बता रहा है कि आल डी हैव एन अकाउंट आपके पास पहले से अकाउंट मौजूद है लेकिन आपने इसे बिल्कुल नहीं छेड़ना आपने नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जितनी भी आपकी ईमेल की या जी मेल की आई ये जो है, दो हैं तो दोनों ही यहाँ शो हो रही हैं चाहे तो यहाँ से अपनी आईडी को सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी आईडी डी यहाँ नहीं है या आप यहाँ शो होने वाली आईडी को इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप अलग से भी अपनी आईडी दे सकते हैं वो फिर आपको बाद में ऑप्शन मिलेगा मैं यहाँ से किसी को भी सिलेक्ट नहीं करता लेकिन मैं जिसे इस्तेमाल करना चाहता हूँ वो ये नीचे वाली आईडी है मैं इसे यूज़ कर सकता हूँ लेकिन मैं फ़िलहाल इसे इस्तेमाल नहीं करता वह इसे आपने क्लिक कर देना है तो इसे क्लिक करने के बाद आप ऊपर अपना फ़र्स्ट नेम लिखेंगे मैं कोई सा भी नाम लिख सकता हूँ हमने यहाँ फर्स्ट नाम देना है और लास्ट नेम फर्स्ट नाम मैं लिख देता हूँ यहाँ मोइज और लास्ट नाम लिख देता हूँ मैं अहमद फर्स्ट ना लास्ट नेम देने के बाद हम यहाँ सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे आपने यहाँ अपनी बर्थडे सिलेक्ट करनी है आपने यहाँ ऊपर से नीचे खींचते हुए अल्फाज को ठीक कर लेना है दोस्तों मैंने यहाँ अपनी जो बर्थडे है वो मैंने सेलेक्ट कर दी है तो अब हम सिंपली नेक्स्ट पर फिर से क्लिक करेंगे इसके बाद आपसे पूछेगा कि आप मेल हैं या फीमेल हैं सबसे ऊपर आ गया फीमेल हैं क्या आप नहीं जी मैं मेल हूँ तो नीचे मेल लिखा हुआ है मैं मेल सेलेक्ट कर दूँगा आप मेल फीमेल नहीं हैं तो नीचे ये जो कस्टम लिखा है यहाँ लिखते हुए आप अपनी मालूम दे सकते हैं चूँकि मैं मेल हूँ तो मैं मेल पर ही सिलेक्ट करूँगा यहाँ सेलेक्ट करने के मेल को सिलेक्ट करने के बाद फिर से एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ सिर्फ़ अपना फ़ोन नंबर देने के बाद अपना अकाउंट बना सकते हैं मैं यहाँ अपना फ़ोन नंबर नहीं दूंगा क्योंकि मेरे फ़ोन नंबर पर ऑलरेडी आईडी बनी हुई है तो मैं नीचे ये जो लिखा हुआ है साइन अप विद ईमेल एड्रेस तो मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये दोस्तों नीचे हमारे पास आ गया है जो मैंने अपना अकाउंट बनाया हुआ था सबसे नीचे अगर आपके पास ये अकाउंट है तो ठीक है अगर नहीं है तो आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हुए जी का अकाउंट अपना राइट कर सकते हैं यहाँ तो मैं आपकी हेल्प के लिए यहाँ से कोई आई डी नहीं करता हम मज़ीद आगे चलते हैं हम नीचे लिए सबसे जो लिखा हुआ है यूज़ ए डिफरेंट ई मेल एड्रेस तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ जी यहाँ क्लिक करने के बाद हमारे पास ये जो ई मेल एड्रेस का ऑप्शन आ गया है हम यहाँ से पुराना आई डी अपना ख़त्म कर देंगे तो यहाँ हमने अपना नया आईडी राइट कर देना है अगर आप राइट करना चाहते हैं अगर आप नहीं राइट करना चाहते यहाँ आ गया है तो सिलेक्ट भी कर सकते हैं ये यह मैंने यहाँ तक आपको बता दिया मेरे ख्याल में इतना ही काफ़ी है मैं यहाँ टाइप करने के बजाय नीचे वाला आईडी डी करता हूँ ताकि वीडियो हमारी छोटी से छोटी बने या आप काफी पेस्ट भी कर सकते हैं ऐसे करके जैसे ये मैंने कर दिया है तो इसके बाद हम सिंपली नेक्स्ट पर ही क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये हमसे पूछेगा कि आप पासवर्ड कौन सा रखना चाहते हैं चूज़ ए पासवर्ड तो यहाँ आप अपने पसंद का जो आप चाहते हैं कोई भी अपना पासवर्ड दे सकते हैं तो मैं यहाँ अपना टम्प्रेरी पासवर्ड देता हूँ इसके बाद मैं इसे चेंज कर लूँगा ये मैंने जो मेरी समझ में आया है टम्परेरी पासवर्ड दे दिया है तो इसके बाद हम सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे अगर आप भूल भी जाएं तो आप अपनी ईमेल की आईडी से इसे रिकवर कर सकते हैं तो मैं यहाँ सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ जी यहाँ यह मुझे कह रहा है यानी जो हमारे कोई प्राइवेसी uh, के बारे में कानून हैं आप उनको पढ़ सकते हैं अगर आप रीड करना चाहते हैं तो यहाँ से रीड कर सकते हैं साइन अप के बटन को क्लिक कर देना है अब ये ऊपर करा रहा है क्रिएटिंग अकाउंट तो हमारा अकाउंट बन के हो चुका है ये देखें जी हमारा अकाउंट बन के रेडी हो चुका है तो आपने यहाँ से इसे कंटिन्यू कर देना है जी कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद हमारे पास हमारी बिल्कुल नई जी की आईडी बनके बन के आ गई है अब हम इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे चाहें तो मैं इसे लोकेशन नहीं बताना चाहता तो मैं नो थैंक्स कर देता हूं क्योंकि मैं आप दोस्तों के सामने वीडियो बना रहा हूं। आप बाद में भी अपनी लोकेशन ऐड कर सकते हैं। मैं अपनी लोकेशन बाद में ऐड करूंगा। मैं इसे नो थैंक्स कहता हूं। जी। तो इसके बाद आप यहां से अपना कोई सा इमेज लगा सकते हैं। सिंपली आपने यहां प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए ये ऊपर लिखा भी हुआ है ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर सो दैट यू तो मैं अपनी गैलरी को इस्तेमाल करूंगा तो गैलरी को इस्तेमाल करने के लिए आप गैलरी पर क्लिक कर सकते हैं या अगर आप कैमरा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कैम, कैमरे से भी अपनी पिक्चर लाइव बनाकर अपलोड कर सकते हैं क्योंकि अगर मैंने कैमरा इस्तेमाल किया तो यह जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये वीडियो बंद हो जाएगी तो इसलिए मैं गैलरी यूज़ करता हूँ तो गैलरी में से जो कोई भी आपको पिक्चर अच्छी लगती हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो मैं ये पहले वाली पिक्चर जो कुछ भी है आपके सामने यहाँ यूज़ करता हूँ इसके बाद आपने ऊपर कोने में जाना है राइट साइड पर और फिर इस पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपकी ये पिक्चर ऐड हो जाएगी आप इसे यहाँ से रिसाइज़ कर सकते हैं तो ये मेरा पहले से ही ठीक है तो मैं इसे ऐसे ही सेव कर देता हूँ इसके बाद आपके पास आपके ये सारे फ्रेंड्स शो हो गए हैं तो अगर आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हैं अगर ना चाहें तो ना करें तो तो मैं इसे स्किप करता हूं फिलहाल बाद में आप जिसे चाहें ऐड कर सकते हैं ये मैंने स्किप कर दिया है स्किप करने के बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस शो होगा फिर से एक बार ओके पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोफाइल पिक्चर लग जाएगी तो इसके बाद आप एक और काम करेंगे आप अपनी आईडी की कवर फ़ोटो लगाएंगे। कवर फोटो लगाने के लिए आपने तो आपने ऊपर यहाँ ऐड कवर लिखा हुआ है प्रोफाइल मैं आपको बताता चलूँ ऊपर से ये जहाँ आपको सिंगल आइकन नज़र आ रहा है यहाँ से मिलेगी मैन का ये सिंगल आइकन है तो जहां आपको ब्लू टिक नज़र आ रहा है यहां से ये आपका प्रोफाइल का पेज खुलेगा तो यहां आपने एड कवर फ़ोटो पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप एड कवर फोटो पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएंगे क्या आप यहां से सिंपली कोई सा फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं मैं यहाँ अपने गैलरी में आ गया हूँ गैलरी से मैं कोई सा फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ क्योंकि फिलहाल आप दोस्तों को दिखाना ही मकसद है मेरे पास यहाँ एक विलेज की फोटो आ गई है तो मैं यहाँ इसी को ऐड कर देता हूँ तो दोस्तों इसके बाद आपने इसकी सेटिंग कर देनी है जहाँ आपको अच्छी लगती हो तो मुझे यहाँ बेस्ट फील हो रही है तो मैं यहाँ ऊपर से सेव कर दूँगा ऐसे अब हमारी कवर फोटो भी अपलोड हो चुकी है ये आपके सामने है तो दोस्तों ये था फेसबुक की आईडी बनाने का तरीका इसके बाद हम दूसरी वीडियो में बनाएंगे फेसबुक का पेज बिजनेस के लिए फेसबुक का पेज कैसे बनाया जाता है या बिजनेस के लिए फेसबुक शॉप पेज भी बनाया जा सकता है वो बनाएंगे हम अगली वीडियो में फिलहाल मेरा ख्याल है कि इतना ही काफ़ी है ताकि आप दोस्तों को अच्छे से समझ आ सके क्योंकि दोस्तों आप बहुत सारे दोस्त हैं सब की समझने की सलाहियत सेम एक जैसी नहीं है तो इसलिए बेहतर है कि एक एक फंक्शन ही बताया जाए दोस्तों अगर आप मेरी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें ताकि आ, मेरी हौसला अफज़ाई हो और चैनल को सब्सक्राइब करने का ये फ़ायदा होता है कि आपके पास मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो का नोट नोटिफिकेशन फ़ौर ही पहुँच जाया करेगा और आप मेरी हर वीडियो को देख सकेंगे तो अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते तो आपको दूसरी वीडियो शायद ना मिल सके अब मिलेंगे हम अगली वीडियो में तब तक, तक के लिए अल्लाह हाफिज़